आखिर क्यों लोग दुबई को छोड़कर भाग रहे हैं और दुबई की सड़कों पर चलने वाली महंगी कारें अपने कबाड़े जैसी हो गई है। दरअसल दुबई बाढ़ आने से डूब रहा है। जहां पर पूरे साल भर में बारिश नहीं होती, वहां पर सिर्फ एक ही दिन में अफरा तफरी मच गई। घर, मॉल, मेट्रो सब जगह पर पानी पानी हो गया। और दुबई का सबसे बड़ा एयरपोर्ट, जहाँ पर सिर्फ दुबई के लिए नहीं बल्कि और कंट्रीज के लिए भी लोग यहीं से टेक ऑफ करते हैं। लेकिन फिलहाल तो एरोप्लेन पानी को चीरते हुए दिखाई दे रहा है। जहाँ पर रेगिस्तान में रेत होती है, वहाँ पर दलदल जैसा कहर आ गया है। करोड़ों की गाड़ियाँ ऐसे उलट पुलट हो गई। दरअसल ये सब आर्टिफिशियल बारिश की वजह से हुआ है। हाँ, यानी कि नकली बारिश। पानी की कमी के कारण दुबई में नकली बारिश कराई जाती है और ये 2002 से ही चला आ रहा है। बादलों पर सिल्वर आयोडाइड और क्लोराइड जैसे नमक के कणों का छिड़काव किया जाता है, जिससे कृत्रिम वर्षा होती है। लेकिन हाई केमिकल की वजह से दुबई में बारिश का तूफान आ गया।